काफ़ी खांसी, नी प्रॉब्लम और हेडेक वगैरह की प्रॉब्लम रहती थी। और यहाँ पे जो मैंने ट्रीटमेंट करवाया, बहुत अच्छे से ट्रीटमेंट हुआ। अब खांसी बिल्कुल नहीं है, शरीर का दर्द बिल्कुल भाग गया है और फुर्ती बढ़ गई है। वज़न भी 4 किलो कम हो गया है। यहाँ के ट्रीटमेंट शुरू होते हैं एनीमा से, फिर आपको दिया जाएगा वो गार्गलिंग, जलनेती, आई क्लीनिंग, फिर योगा, उसके बाद आपको नाश्ता मिलेगा। मेरे एक्सपेक्टेशन से बियॉन्ड उन्होंने मुझे सेवा दी और सबने स्माइल के साथ में, चाहे रात हो चाहे सुबह हो, कभी कोई काम के लिए मना नहीं किया। आई एम वेरी हैप्पी। सारी प्रॉब्लम्स सॉल्व हुई। मैं इतनी थकी हुई महसूस करती थी, पर यहाँ आके पूरी एनर्जेटिक हो गई। वेट भी कम हुआ, मेरा 2 kg वेट कम हुआ है।